एक बार की बात है, दो बिल्लियों की कॉलोनी थी। एक तरफ थीं छबी कैट्स जो खाने पीने की शौकीन थीं और ज़्यादातर समय सोने और म्याऊ म्याऊ करने में बिताती थीं। दूसरी तरफ थीं फिट कैट्स जो रोज़ योग करतीं, दौड़तीं और अपने शरीर को फिट रखने का पूरा ध्यान रखती थीं। एक दिन कॉलोनी में कैटलिम्पिक गेम्स की घोषणा हुई। इसमें दौड़, ऊंची कूद और माउस पकड़ने की स्पर्धाएं रखी गईं। दोनों टीमों ने चैलेंज स्वीकार किया। पहली दौड़ शुरू हुई। छबी कैट्स की लीडर मोती दौड़ी, 2 कदम ही चली थी कि बैठ गई और बोली, पिज्जा चाहिए। वहीं फिट कैट्स की लीडर तितली हवा में उड़ती सी निकल गई। लेकिन जब खाने की स्पर्धा आई तो छबी कैट्स ने ऐसी स्पीड दिखाई कि फिट कैट्स बस देखती रह गईं। छबी कैट्स ने सब बर्गर, फिश बॉल्स और दूध की कटोरियां छट कर दीं। अंत में दोनों टीमों को एक बात समझ में आई, फिटनेस ज़रूरी है, लेकिन थोड़ा मज़ा और आराम भी ज़रूरी है। तभी से दोनों ग्रुप्स ने मिलकर फिट फन क्लब बना लिया, जहां योग के बाद मिलती है मलाईदार मछली। अगर तुम चाहो तो इसे एनिमेटेड वीडियो स्टोरी में भी बदल सकते हो। बताओ, अगला